हेलो दोस्तों, आज हम लोग ये हेडल वर्क सिग्नल कलर पे आए हुए थे। इस मशीन में रनिंग इंसिंग में प्रॉब्लम आ रहा था, जिसे हम देखने के लिए आए थे। सर, इसके कार्बन में थोड़ा प्रॉब्लम था। मशीन का मोटर का कार्बन बहुत सारे घिस गए थे, जिसे हमने देखा है और उसे बदला भी है। और ये दूसरा मशीन में है।